जब भी मैं आपको दिखाने जा रही हूँ लव नेचर लिप मास्क एंड स्क्रब के लाइव रिजल्ट्स। हाँ जी, सबसे पहले हमने इसको थोड़ी सी अमाउंट में जो है वो अपनी फिंगर पर लेना है एंड देन हमने इसको अपने लिप्स पर भी जो है वो अप्लाई करना है। ठीक है, आपने 3 से 4 मिनट के लिए बेसिकली स्क्रबिंग करनी है। ठीक है, एंड देन उसके बाद आपने 3 से 4 मिनट के लिए इसको छोड़ देना है। उसके बाद आप ये देखें जो ब्लैक एरिया था वो सारा का सारा जो है वो ऑलमोस्ट फर्स्ट यूज़ में ही कवर होने लग गया है एंड लिप्स का टेक्सचर आप देख सकते हैं।